પલસાણા અને કડોદરાની આસપાસના વિસ્તારોમાં આશરે દોઢ લાખથી વધુ ઉત્તર ભારતીય લોકો વસવાટ કરે છે જેઓ માટે આ પર્વ વિશેષ મહત્વ છે છઠ પૂજાના મુખ્ય દિવસે એટલે કે સોમવારે સાંજે હજારોની સંખ્યામાં છઠ સૂર્ય સૂર્યદેવની આરાધના કરી હતી અસ્ત પામતા સૂર્યને અધ્યર અર્પણ કર્યા હતા પલસાણા તાલુકા વિસ્તારમાં મહત્વના બગુમરા કેનલ શિવાંજલિ શાંકી પલસાણા કડોદરા વાંકાનેરા वरेली रेली कृष्णा नगर पॉइंटों पर छठ पूजा आयोजन कर नगर पालिका द्वारा जरूरी व्यवस्था तैयारी करोदरा नगर पालिका का छठ का पूजा का प्रोग्राम है आज छठ पूजा का, का शुरुआत चतुर्थी से होता है चतुर्थी के दिन खा से शुरुआत होता है जिसमें सब पूरी वस्तु नया रहता है बर्तन से लेकर के जो भी प्रसाद बनता है उसका तो उसके बाद दूसरे दिन खरना किया जाता है जो कि वो खीर बनता है दूध और गुड़ का खीर बनता है वो खा करके बर्ती 36 घंटा बिना अन्न जल के उपवास के बाद यहाँ आ करके डूबते हुए सूर्य को अर्घ देते हैं उसके बाद उस कल सवेरे उगते हुए सूर्य को अर्घ देते हैं इसके बाद छठ पूजा का समाप्ति होता है।, हो रहा है आज एक यहाँ कृष्णा नगर में तकरीबन पच्चीस साल से छठ पूजा का शुरुआत हम लोग ही किए थे यहाँ से आज यहाँ से छठ करके महालक्ष्मी घाट बना और जलथान गया बरेली गया लेकिन शुरुआत कृष्णा नगर से ही है राधाम देवी कहाँ से है बिहार से आज क्या प्रोग्राम मना रहे हम लोग के महापूजा है छठ पूजा आज हम लोग छठ पूजा बना रहे हैं किस तरह पूजा? आज हम लोग बिहार महा माहौल है बहुत ऐसे छठ पूजा हम लोग बिहार से गुजरात में आके रहते हैं और छठ पूजा मनाते हैं छठ पूजा में किस तरह से मनाते हैं धूमधाम से मनाते हैं। नहीं, मतलब व्रत किस तरह से करते हो कर कर? पहले कद्दू भात नहा खा फिर पहला दूसरा लोहंडा है तो खीर चावल खीर और रोटी खाना है फिर तीसरा वो आज उपवास कल भी रात उपवास कल पारण आज उपवास है कल पारण किस तरह से तो आप मतलब किस तरह से पानी में करेंगे और किस तरह पानी में करना है पाँच में बूढ़ी मारना है पाँच में बूढ़ी मार के और छठ में एक ध्यान करना है ध्यान करके और जो अपन विध है करके गोल लगना है लग के दौरा घास से उठा के रूम जाना है